नमस्कार दोस्तों। पश्चिम से पूर्व तक और उत्तर से दक्षिण तक भारत में शीतलहर चल रही है। ठंडी हवा चल रही है। दोस्तों, ठंडी हवा लगने से हमें क्या क्या प्रॉब्लम होती है और इसकी क्या मेडिसिन है, कौन सी मेडिसिन आप खाएंगे तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। आज मैं इसी के बारे में जानकारी दूंगा और कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन बताऊंगा। तो मैं डॉक्टर विक्रम, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। विंटर सीजन में, ठंडियों के सीजन में ठंडी हवा शीतलहर चलती है और जब हम शाम को निकलते हैं या सुबह निकलते हैं या रात को निकलते हैं तो ठंडी हवा हमारे शरीर से टकराती है और हमारे शरीर में जो मॉइस्चर होता है उसको भी ये कम कर देती है और साथ ही साथ टेम्परेचर, हमारे शरीर का जो टेम्परेचर होता है, बॉडी टेम्परेचर, उसको भी ये कम कर देती है। बॉडी टेम्परेचर कम होने के कारण हमें सर्दी लग जाती है और हमें सर्दी हो जाती है। हमारी नाक बहने लगती है, हमें छींकें आने लगती हैं, हल्की सी बुखार भी आ जाती है, बदन में दर्द होता है, बॉडी पेन होता है और सर में दर्द होता है। दोस्तों, ठंडी हवा लगने के बावजूद भी ये प्रॉब्लम ना हो, ऐसी क्या दवा है जिसको लेने के बाद आप बाहर जाएं और आपको ठंडी हवा लगे लेकिन प्रॉब्लम आपको ना हो? दोस्तों, एक प्रिवेंटिव होम्योपैथिक मेडिसिन है जिसके बारे में मैं आपको जानकारी दूंगा और उसके बाद बताऊंगा कि अगर आपको ठंडी हवा लग गई है और सर्दी खांसी हो गई है तो कौन सी मेडिसिन लेनी चाहिए। तो सबसे पहले प्रिवेंटिव मेडिसिन की तरफ चलते हैं। अभी मैं क्लिनिक में हूँ, रात हो गई है और अब मैं ठंड में घर जाऊँगा और आज मैं बाइक लेके भी आया हूँ, कार लेके नहीं आया। तो ठंडी हवा लगेगी और हो सकता है कि सर्दी खांसी बुखार भी हो सकता है। तो इससे बचने के लिए मैं कौन सी मेडिसिन लूँ कि मुझे ये सब प्रॉब्लम ना हो? तो दोस्तों, दो मेडिसिन है और दोनों बहुत ही इफेक्टिव हैं, दोनों को आपको मिलाना पड़ेगा। पहली मेडिसिन है डल्कामारा। दोस्तों, डल्कामारा जब आप होम्योपैथी में पढ़ते हैं मटेरिया मेडिका में तो साफ अक्षरों में लिखा रहता है कि सरद गर्म के कारण जो प्रॉब्लम होती है उसके लिए डल्कामारा बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। कोल्ड एयर, ठंडी हवा से अगर आपकी प्रॉब्लम बढ़ती है, चाहे सर्दी हो, चाहे बुखार हो, चाहे सर में दर्द हो, चाहे चक्कर मार दे, चाहे अजीब सा लगे, तो डल्कामारा बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। और दूसरी मेडिसिन एकोनाइट। दोस्तों, एकोनाइट अगर तुरंत आप बाहर जाते हैं और तुरंत ठंडी हवा आपके शरीर में लगती है, बॉडी टेम्परेचर डाउन हो जाता है और बॉडी टेम्परेचर डाउन होने के कारण तुरंत सर्दी हो जाती है, आपको सर दर्द होता है बहुत तेज़ से, बदन में दर्द होने लगता है, कपकपाहट होती है और उसके कारण आपको प्रॉब्लम्स होती हैं और साथ में घबराहट भी होती है ठंडी हवा लगने के कारण। कभी कभी बहुत ज़्यादा सर्द हवा लगे तो उसके लिए भी एकोनाइट बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। अगर आप बर्फीले एरिया में रहते हैं, जैसे आप हिली जगह में रहते हैं, जैसे हिमाचल प्रदेश हो गया, जम्मू कश्मीर हो गया, तो वहाँ पर बर्फ़ गिरती है और बर्फ़ गिरती है तो बहुत ज़्यादा ठंडी होती है और ठंडी होती है तो पूरा शरीर कपकपाने लगता है और आपके शरीर का जो ब्लड सर्कुलेशन है वो भी कम हो जाता है। और इस सभी कंडीशन के लिए एकोनाइट बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। तो एक मेडिसिन हो गई डल्कामारा और एक हो गई एकोनाइट। दोनों को ही आपको 30 CH पोटेंसी में लेना है। डल्कामारा 30 CH पोटेंसी में और एकोनाइट 30 CH पोटेंसी में। दोनों को आपको बराबर मात्रा में मिला लेना है। तो आप 30 ml की फाइल ले लीजिएगा, SBL या WSI या डॉक्टर रैकवेक की 11 ml की फाइल ले लीजिएगा और तीनों में से कोई भी कंपनी ले सकते हैं। डल्कामारा 30 और एकोनाइट 30, दोनों को ही बराबर मात्रा में आप मिला लीजिए। और जब भी आप बाहर निकलें, जैसे मैं क्लिनिक से बाहर निकलता हूँ उससे पहले मैं 2 बूंद उस कॉम्बिनेशन को पी लूँगा। उसके बाद मैं बाहर निकलूँगा तो मुझे ठंडी हवा तो लगेगी लेकिन ठंडी हवा लगने के कारण जो प्रॉब्लम होती है वो नहीं होगी। बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है ये, आपको ठंडी हवा शीतलहर से बचाती है। आप जब भी घर से बाहर निकलें इस कॉम्बिनेशन को ज़रूर यूज़ करें, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। दोस्तों, ये कॉम्बिनेशन ना सिर्फ एज अ प्रिवेंटिव मेडिसिन आप यूज़ कर सकते हैं, अगर आपको ठंडी हवा लग गई है और उसके कारण सर्दी खांसी बुखार, बदन में दर्द, सर में दर्द या कपकपाहट महसूस हो रही है, ये कॉम्बिनेशन आप 2 बूंद पीजिए, 1 घंटे बाद फिर पीजिए, 2 बूंद फिर 1 घंटे बाद पीजिए। 3 बार पिएंगे तो आपको बहुत राहत मिलेगी। फिर उसके बाद एक बार दोपहर में पी लीजिएगा और एक बार शाम को। तो लगभग 3 से 4 बार आप ये मेडिसिन लेंगे तो पूरी तरीके से ठीक हो जाएगा। लेकिन अगर आपको खांसी हो गई है, मतलब सर्दी थी और अब खांसी हो गई है,
तब आप मेरा बोनी हसन कफ कॉम्बिनेशन ज़रूर यूज़ करिएगा। मेरा इस पे वीडियो है, मैं इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक देता हूँ। बोनी हसन कफ कॉम्बिनेशन बहुत ही इफेक्टिव कॉम्बिनेशन है। 2 बूंद सुबह, 2 बूंद दोपहर में, 2 बूंद शाम को और 2 बूंद रात में डायरेक्टली टंग में डालिएगा। बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स आपको खांसी में मिलेंगे। दोस्तों इसके अलावा आप वीजल मिक्सचर का उपयोग कर सकते हैं। 10 ml, अगर आप एडल्ट हैं तो 10 ml दिन में 4 बार यूज़ करिए, और अगर आप अपने बच्चों को देना चाहते हैं तो 5 ml दिन में 3 से 4 बार दीजिए। बहुत ही इफेक्टिव कफ सिरप है ये। अगर कफ वाली खांसी है, कफ निकल रहा है, काफ़ी कंजेशन है, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। लेकिन अगर सूखी खांसी है तो आप वीजल मिक्सचर के जगह अल्फ़ा कफ का उपयोग करिए। अल्फ़ा कफ सिरप सूखी खांसी के लिए, ड्राई कफ के लिए, क्योंकि ठंडियों में ड्राई कफ की भी समस्या काफ़ी ज़्यादा होती है और काफ़ी सारे पेशेंट्स मेरे पास आते हैं जिनको सूखी खांसी की प्रॉब्लम, अभी मेरे क्लिनिक में आते हैं जिनको सूखी खांसी की प्रॉब्लम होती है। उनके लिए अल्फ़ा कफ बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। अल्फ़ा कफ आप वही लगभग 10 ml दिन में 3 से 4 बार, अगर एडल्ट हैं, अगर बच्चों को देना है तो 5 ml दिन में 3 से 4 बार दीजिए। साथ में बोनी हसन कफ कॉम्बिनेशन ज़रूर दीजिए। बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स कफ में मिलेंगे। जो मैंने आपको कॉम्बिनेशन बताया वो तुरंत के लिए बहुत ही इफेक्टिव है। जैसे आपको ठंडी लग गई, तुरंत यूज़ करेंगे, तुरंत आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। और अगर आप पहले से लेके जाते हैं तो प्रॉब्लम ही नहीं होगी। बहुत ही इफेक्टिव कॉम्बिनेशन है ये। शीतलहर के जो साइड इफ़ेक्ट हैं, जो गलत इफ़ेक्ट होते हैं शरीर में, उसको ये नहीं होने देती, और अगर हो गए हैं तो उसे जल्दी से जल्दी ठीक कर देती है। तो आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो के नीचे एक लाइक का बटन देगा तो उसको दबाना बिल्कुल भूलिएगा, और यहाँ पर एक रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन देगा तो उसको भी दबा दीजिए। उसके बगल में एक बेल आइकन है तो उसको भी दबा दीजिए। मैं ऐसे ही नॉलेजेबल होम्योपैथिक रिलेटेड, डिसीज़ रिलेटेड वीडियोज़ लाता रहता हूँ, तो उसको देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों अगर आपको इस तरह की बीमारी है तो मेरे चैनल में जाके बीमारी के बारे में जान सकते हैं, उसकी होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जान सकते हैं। दोस्तों नीचे एक शेयर की बटन दी है तो फेसबुक और व्हाट्सएप अकाउंट में ज़रूर इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। दोस्तों नीचे एक कमेंट सेक्शन है, मैसेज ज़रूर करिएगा। दोस्तों इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों आज के लिए बस सकते हैं, कल फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद, थैंक यू सो मच।